1 टन का डीसी इन्वर्टर ले आए हैं जो आपका 14 बाय 14, 14 बाय 16 के रूम के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। बिजली की बात की जाए तो 0 से स्टार्ट होता है, 3-3.5 एम्पेयर पर जाएगा, रनिंग पे 2.25-2 एम्पेयर पे आएगा। फंक्शन की बात की जाए तो आप देख सकते हैं पावर का बटन दिया गया है, स्विंग है, फ्लैश कूल है, फैन की स्पीड हाई लो कर सकते हैं, टेम्परेचर अप डाउन कर सकते हैं, मूड दिए गए हैं, इको का फंक्शन है, टाइमर है, वाईफाई से इसको कंट्रोल कर सकते हैं। मीडिया कंपनी का है, 2024-2025 के मॉडल है। इस एसी को बाय करने के लिए स्क्रीन पे हमारा नंबर शो हो रहा है, इस नंबर पे आप राब्ता करके शॉप की लोकेशन भी ले सकते हैं और अपना ऑनलाइन ऑर्डर भी बुक करवा सकते हैं।